एक विशाल रेगिस्तान के बीचों बीच रेत की मोटी परत के नीचे 5 छोटे छोटे बीज एक साथ दबे हुए थे। नन्हू, अटल, मोती, धीर और काजल। किसी को नहीं पता था कि वे वहां कब आए थे। शायद किसी पक्षी की चोंच से गिर गए थे या किसी पुराने पौधे के साथ हवा उन्हें यहां तक ले आई थी। अब उनके ऊपर सिर्फ रेत थी। दिन में जलती हुई धूप और रात में कड़ाके की ठंड। हर दिन एक जैसा था। एक दिन अचानक रेगिस्तान में भयंकर आंधी चली। आसमान पीला पड़ गया। तेज हवा रेत के ऊंचे ऊंचे टीलों को उड़ा रही थी। कुछ ही पलों में पांचों बीज पहले से भी ज्यादा गहराई में दब गए। ऊपर से एक भारी पत्थर भी आकर जम गया। मोती घबरा गया। अब तो कभी बाहर नहीं निकल पाएंगे। धीर ने भी धीमी आवाज में कहा, शायद हमारी किस्मत में यहीं दबे रहना लिखा है। कुछ पल के लिए अटल भी चुप हो गया। उसे भी लगा कि शायद सचमुच अब कोई रास्ता नहीं बचा। तभी उसे अपने पास पड़े सबसे छोटे बीज नन्हू का एहसास हुआ। नन्हू, तुम ठीक हो? कुछ क्षण बाद बहुत धीमी आवाज आई, हाँ, लेकिन लगता है हम कभी सूरज नहीं देख पाएंगे। अटल मुस्कुराया, सूरज देखना हमारे हाथ में नहीं है, लेकिन कोशिश करना हमारे हाथ में है। उस एक बात ने नन्हू के मन में उम्मीद की छोटी सी लौ जला दी। दिन बीतते गए। बारिश का नामो निशान नहीं था। एक सुबह नन्हू के अंदर से एक नन्ही सी जड़ निकली। उसने नीचे बढ़ने की कोशिश की, लेकिन सूखी जमीन पत्थर जैसी सख्त थी। जड़ आगे नहीं बढ़ पाई। दर्द से नन्हू कांप उठा। मोती ने हंसते हुए कहा, इतनी सी जड़ से तू इस रेगिस्तान को जीत लेगा? नन्हू ने अपनी जड़ वापस खींचनी चाही। तभी अटल बोला, रुक, जड़ वापस मत खींच। लेकिन रास्ता ही नहीं है। तो रास्ता ढूंढ। नन्हू ने फिर कोशिश की। इस बार उसकी जड़ को मिट्टी की एक छोटी सी दरार मिल गई। वह थोड़ा आगे बढ़ गया, लेकिन तभी ऊपर की रेत खिसकी और उसका छोटा सा अंकुर टूट गया। दर्द से नन्हू बिल्कुल शांत हो गया। अब नहीं होगा मुझसे। अटल ने उसे डांटा नहीं। उसने बस अपनी जड़ नन्हू की जड़ के पास पहुंचा दी। कुछ देर बाद नन्हू को ऐसा लगा जैसे कोई उसके कंधे पर हाथ रखकर कह रहा हो, तू अकेला नहीं है। अगले दिन नन्हू ने फिर कोशिश शुरू कर दी, लेकिन मोती अब पूरी तरह हार चुका था। उसने कहा, मैंने फैसला कर लिया है। अब मैं कभी अंकुर नहीं बनूंगा। अटल ने पूछा, क्यों? मोती बोला, अगर कोशिश ही नहीं करूंगा तो बार बार टूटूंगा भी नहीं। अटल ने शांत आवाज में कहा, टूटने के डर से जीना छोड़ देना क्या सच में बच जाना है? मोती के पास कोई जवाब नहीं था। कुछ ही दिनों बाद धीर ने भी उम्मीद छोड़ दी। अब 5 में से सिर्फ 3 बीज कोशिश कर रहे थे, नन्हू, अटल और काजल। काजल ने भी हिम्मत जुटाई। उसने अपना नन्हा अंकुर ऊपर की ओर बढ़ाया। वह लगभग रेत से बाहर निकल ही आई थी। नन्हू खुशी से चिल्लाया, काजल, बस थोड़ा सा और। लेकिन तभी तेज हवा चली। रेत का एक बड़ा ढेर वापस उसके ऊपर आ गिरा। अटल ने अपनी जड़ों से उसे बचाने की पूरी कोशिश की। जब तक रेत हटाई गई, तब तक बहुत देर हो चुकी थी। काजल का छोटा सा अंकुर सूख चुका था। अब पूरे रेगिस्तान में सिर्फ 2 बीज बचे थे, नन्हू और अटल। चारों तरफ सन्नाटा था। जहां कभी 5 दोस्त साथ थे, अब सिर्फ 2 बचे थे। नन्हू डर गया। उसने धीमी आवाज में पूछा, अटल, अगर हमारे साथ भी ऐसा हुआ तो? अटल कुछ पल चुप रहा। इस बार उसकी आवाज पहले जैसी मजबूत नहीं थी। तो भी हम रुकेंगे नहीं। दिन बीतते गए। सूरज पहले से भी ज्यादा तपने लगा। रेत आग जैसी गर्म हो गई। दोनों की जड़ें सूखने लगीं। हर दिन पहले से ज्यादा मुश्किल था। एक रात नन्हू ने बहुत थकी हुई आवाज में कहा, अटल, अब मुझसे नहीं होगा। लगता है मैं यहीं खत्म हो जाऊंगा। अटल ने धीरे से कहा, सो जा। नन्हू हैरान होकर बोला, इतनी परेशानी में कैसे सो जाऊं? अटल मुस्कुराया, ताकि कल फिर लड़ सकें। नन्हू की आंखों में आंसू आ गए। अगर कल आया ही नहीं तो? अटल ने बिना देर किए जवाब दिया, तो आज हार कर क्यों सोएं? बस। यही शब्द नन्हू के अंदर बुझती हुई उम्मीद को फिर से जगा गए। लेकिन उसी रात अचानक ऊपर की रेत धंस गई। अटल और नीचे चला गया। उसकी एक बड़ी जड़ टूट गई। दर्द से उसका पूरा शरीर कांप उठा। नन्हू घबरा गया। कुछ देर तक कोई आवाज नहीं आई। फिर बहुत धीमी आवाज सुनाई दी, हाँ, मैं यहीं हूं। अब तुझे ऊपर जाना है। नन्हू की आंखें भर आईं। नन्हू ने कहा,
और तुम? अटल हल्का सा हंसा। शायद मैं नहीं पहुंच पाऊं। नन्हू बोला। नहीं, मैं तुम्हें छोड़कर नहीं जाऊंगा। अटल ने प्यार से कहा। पागल, तू अकेला कहाँ है? मेरी जड़ें तेरे साथ हैं। जब तू ऊपर पहुंचेगा, समझना मैं भी तेरे साथ हूं। नन्हू ने अपने आंसू रोक ली। उसने पूरी ताकत से ऊपर की ओर धक्का लगाया। एक बार रेत वापस गिर गई। दूसरी बार फिर वही हुआ। तीसरी बार फिर असफलता। अब उसके अंदर बची आखिरी ताकत भी खत्म होने लगी। तभी उसके ऊपर कुछ ठंडा सा गिरा। टप, एक पानी की बूंद। फिर दूसरी, फिर तीसरी। अटल ने धीरे से कहा, नन्हू, बारिश। कुछ ही पलों में पूरे रेगिस्तान पर तेज बारिश होने लगी। पानी रेत को चीरता हुआ नीचे पहुंचा। सूखी जड़ों में फिर से जान लौट आई। नन्हू ने पहली बार महसूस किया कि उम्मीद सचमुच वापस आ सकती है। अटल की टूटी हुई जड़ों में भी नई ताकत आने लगी। दोनों ने फिर से कोशिश शुरू कर दी। अब रेत नरम थी, लेकिन सफर अभी भी आसान नहीं था। हर दिन थोड़ा सा ऊपर, फिर थोड़ा और ऊपर। आखिर कई दिनों बाद एक सुनहरी सुबह रेत से एक नन्ही सी हरी नोक बाहर निकली। वह नन्हू था। उसने पहली बार खुला आसमान देखा। सूरज की पहली किरण उसके चेहरे पर पड़ी, लेकिन उसकी नजर ऊपर नहीं, नीचे थी। अटल! कोई जवाब नहीं आया। नन्हू घबरा गया। उसने अपनी जड़ें नीचे की ओर फैलाईं। कुछ देर बाद उसे अटल की जड़ महसूस हुई। उसने अपनी जड़ उससे छुआ दी। कुछ पल बाद अटल की जड़ हल्की सी हिली। नन्हू खुशी से रो पड़ा। तुम आओगे ना? अटल ने धीमी लेकिन भरोसे से भरी आवाज में कहा। मैंने कहा था, हम साथ चलेंगे। कुछ दिनों बाद रेगिस्तान की उसी सूनी जमीन पर दो छोटे छोटे हरे पौधे खड़े थे। चारों तरफ अब भी सिर्फ रेत थी, लेकिन उन दो पौधों ने साबित कर दिया था कि उम्मीद रेगिस्तान से भी ज्यादा ताकतवर होती है। हवा चलती तो दोनों के पत्ते एक दूसरे को छू जाते, जैसे वे अपने उन तीन दोस्तों मोती, धीर और काजल को याद कर रहे हों, जो मंजिल तक नहीं पहुंच सके, लेकिन जिनकी कहानी हमेशा उनके साथ रहेगी। और फिर एक सुबह नन्हू ने अपने पास रेत को हल्का सा हिलते देखा। कुछ ही देर में वहां से एक नन्हा सा हरा अंकुर बाहर निकला। अटल ने उसे ध्यान से देखा और मुस्कुराकर कहा, लगता है काजल पूरी तरह हारी नहीं थी। उसकी जड़ों में अभी भी जिंदगी बाकी थी। नन्हू की आंखें चमक उठी। मतलब, हमारी दोस्त वापस आ गई? अटल मुस्कुराया। हाँ, कभी कभी उम्मीद देर से लौटती है, लेकिन लौटती जरूर है। दोनों हवा के साथ धीरे धीरे झूमने लगे, क्योंकि अब उन्हें समझ आ गया था, एक सच्ची कोशिश कभी व्यर्थ नहीं जाती। वो किसी न किसी रूप में फिर से जिंदगी बनकर लौट आती है। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि जिंदगी में मुश्किलें कभी खत्म नहीं होती, लेकिन अगर हम हार मानने के बजाय कोशिश करते रहें और किसी का हाथ थामने का हौसला रखें, तो सबसे सूखा रेगिस्तान भी एक दिन हरा हो सकता है। कभी खुद हार मत मानो और कभी किसी अपने को हारने मत दो।